नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज अदरक की कैंडी बनाएंगे जो हमारे खांसी में या गले में दर्द, कोई भी परेशानी गले का हो तो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा और ये बच्चों को भी खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। चाव से खाएंगे तो उसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम अदरक। इसे साफ़ कर लेना है और इसे अच्छी तरह से छील करके बारीक बारीक कट कर लेंगे। इसके छिलके को हम चाय में यूज़ कर सकते हैं। तो इसे बारीक कट करके मिक्सी ग्राइंडर में डाल के इसे हमें पीस लेना है। इसका एक फाइन पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट बनाने के लिए हमें 1 से 2 चम्मच पानी का यूज़ करना पड़ेगा, तभी ये बारीक पीस पाएगा। तो इस तरह से इसका देखिए एक पेस्ट बन करके तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही बारीक है। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। और अदरक का तो फ्लेवर बहुत ही स्ट्रांग होता है, तो उसके हिसाब से हमें और भी इसमें सामग्री डालनी होगी। और आज ही बनाएंगे कैंडी, गुड़ से बनाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो अदरक का पेस्ट है बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे, उसमें ये अदरक का पेस्ट हमें डालना है। और अदरक की क्वांटिटी का ही हमें 3 गुना ज़्यादा हमें लेना है गुड़। तो 3 भाग हम लेंगे लाल रंग का गुड़, जो कि बहुत ही अच्छा होगा हमारे गले के लिए। इसके जगह आप चीनी भी यूज कर सकते हैं। इसमें अब कोई पानी नहीं डालना है। अदरक का जो पानी है इसी से हमें मिला करके इसको पकाना है। तो 1 से 1.5 मिनट में देखिए सारा गुड़ जो है मेल्ट हो चुका है। तो इसे अभी हमें पकाना है। तो इसमें उबाल आ गया है, तो 1 छोटा चम्मच हम प्लेन नमक डाल देंगे, 1 बड़ा चम्मच काला नमक, 1 बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर जो गले के लिए बहुत अच्छा होगा। और ये पिसी हुई काली मिर्च है, वो भी 1 बड़ा चम्मच। और 1 बड़ा चम्मच ही फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर, छोटा वाला इलायची। ये सभी मसालों को हम डाल देंगे, जिससे हमारा जो कैंडी है बहुत फ्लेवरफुल होगा और हमारे गले के लिए ये सब बहुत ही फ़ायदेमंद है। जैसे हल्दी भी हमारे गले के लिए अच्छा है, गुड़ है, अदरक है और काली मिर्च है जो हमारे गले के लिए बहुत ही आरामदेह चीज़ है। तो इन सभी चीज़ों को मिला करके आज हम घर पे ही बनाएंगे कैंडी, जो बिल्कुल बनाना आसान है। तो इसे अभी हमें पका करके बिल्कुल गाढ़ा करना है। जब पैन छोड़ने लगेगा, यानी हमारी बर्फ़ी बनने सेट होने लायक होगी, तब तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए गाढ़ा होने लगा है बहुत ही। अब इसमें हम 1 बड़ा चम्मच घी डाल देंगे, जिससे इसमें अच्छा फ्लेवर होगा और ये इसमें शाइनिंग भी आ जाएगी। तो घी डाल करके इसे हमें और पकाना है। अब इसे चेक भी करेंगे कि ये गाढ़ा होने लायक हुआ है या नहीं। तो एक कटोरी में हम 1 ड्रॉप इसका डालेंगे हम। और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे, तब तक इसे हम पकाते रहेंगे। तो ये देखिए अभी भी बहुत गर्म है, पर एक जगह इकट्ठा हो रहा है, यानी ये तैयार है। तो गैस बंद करेंगे और किसी थाली में या ट्रे में बटर पेपर लगा करके इस मिश्रण को डाल देंगे हम और इसे फैला देंगे। तो इस तरह से बटर पेपर के ऊपर रखने से ये आसानी से निकल भी आएगा। और चारों साइड इसे हम फैला देंगे। और इस तरह से हमारी जो अदरक की बर्फ़ी बोलिए या कैंडी बोलिए बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसे हमें छोड़ देना है 2 से 3 घंटा के लिए, ताकि ये सेट हो जाए अच्छी तरह।
ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह ये सेट हो गया है, हाथ में नहीं लग रहा है। तो इस बटर पेपर को हम निकाल लेंगे और ये देखिए कितना अच्छा तरह से सेट हो चुका है। तो अब इसे हमें छोटे छोटे स्क्वायर में कट करना है, क्योंकि ये जो है कैंडी बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है। तो छोटा साइज होगा तो एक पीस खाने में ठीक होगा, 1 से 2 पीस आप खा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं। तो चाकू के हेल्प से इसे हम कट कर लेंगे छोटे छोटे पीसेस में। तो देखिए इस तरह से हमने सारा कट कर लिया है और ये बहुत ही बढ़िया ये एक टॉफ़ी के शेप में है, बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा खाने में। इसी बहाने अदरक है, काली मिर्च है, जो हमारे हेल्थ के लिए, गले के लिए, खांसी में बहुत ही आराम देगा। तो इस तरह से ये कैंडी बनाइए और अगर आपको इसकी बनाने की विधि अच्छी लगे तो शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, और हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों। धन्यवाद।